तो गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सभी। वो देखो बच्चों, यहाँ पर तो कैट है। वाह वेरी नाइस। चलो कैट को जलाते हैं। कैट वाह ये क्या है, देखो बच्चों। वाह ये क्या है। वाह इधर ट्रैक्टर का भैया ला भैया है। देखो बच्चों, ट्रैक्टर का भैया है। ट्रैक्टर की बोगी है। ट्रैक्टर की बोगी है ये। वाह देखो कांच वाली कार। देखो जो वाह कांच वाली कार है। वाह ग्रेट कार। वाह इधर तो बॉक्स है। देखो बच्चों वाह। चलो इस बॉक्स को खोलते हैं, इसमें से क्या निकलता है। वाह चलो बॉक्स को खोलते हैं, इसको यहाँ पे रख देते हैं बच्चों। वाह चलो बॉक्स को खोलते हैं, क्या मिलता है। चलो वाह ये तो स्पॉट कार है। देखो बच्चों वाह अरे क्या मिला है। वाह स्पॉट कार। वाह इतनी बढ़िया स्पॉट कार है। देखो बच्चों वाह स्पॉट कार है तो वाह वेरी नाइस। कितने दिन से मैं इसको लेना चाहता था बच्चों। वाह आज मिल गई। वो चलो इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। वो देखो बच्चों वेरी नाइस। यहाँ तो एंड्रूम बस वो बस देखो। वाह यहाँ पर पॉलिश कार। देखो डंपर ट्रक। वो वेरी नाइस डंपर ट्रक है। वो यहाँ पर लवली कार है। वो फायर ब्रिगेड। वो फायर ब्रिगेड भी है। वो फायर ब्रिगेड है बच्चों। देखो वो टैक्सी गाड़ी। वो टैक्सी गाड़ी है ये। एकदम यहाँ पर टकरा गई बच्चों। कोई बात नहीं, चलो बच्चों।